ये वीडियो देखना, ये वीडियो बहुत वायरल हो रहा है। दादाजी को ऐसी खांसी आ रही है कि गायब हो जा रहे हैं पेशेंट को लेके ही। ये वीडियो इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू कहाँ करा था? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे वो अरे वहाँ कहाँ? अरे यार हमरे भी हाथ में साइज। अरे तू नहीं आओ, नहीं आओ। पसीना नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम रहे तो शांत रहा करो। आया है यार यार। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा हूँ यार। आओ आओ आओ। क्या बताई यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे बाबा उतरो यार। अरे ऊपर आ, कहाँ चले गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया होएगा। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ अंदर आओ, सरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से तू यार कहाँ बहुरान एकदम से? अस्पताल में खुदा की खांसी बना दीजिए, एकदम दिमाग खराब कर आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम कहने माफ कह के बनी। बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेट हो यार तुम यार। ये यार डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। यार कौन है? कहाँ निकाल? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहाँ गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे मत चलो, नीचे मत चलो ना। कहाँ है? भाई बुढ़ा के आ रहा था, बार अरे वो कार पे है यार। पप्पा की का बहुरान है यार, नहीं ले भाग उड़ा था। मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार भाग बप्पा। अरे यार वहाँ कहाँ करा? अरे यार बप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा? कहाँ लेके जाते हैं हम लोग? अरे बप्पा उतारे हैं बुढ़वा। ये वीडियो तुम मरीज को ही लेके भाग